इसलिए कल हमने कहा था, आज सुबह हमने कि भाई हम भविष्यवाणी तो करते थे और हमारी भविष्यवाणी कभी गलत नहीं हो सकती, लेकिन उसका आपने उपयोग सही नहीं किया, गलत कर दिया। उसमें किसी की निंदा नहीं थी, समय को बताया जा रहा था कि ऐसा समय आएगा। अब हमने वो सब छोड़ दिया। जब हमने देखा कि तुम्हारा मस्तक इस योग अरे मतलब समझने योग नहीं है तो चुप हो जाओ। तो क्या मतलब ये है? ज्ञान उसे सुनाना चाहिए जो ज्ञान समझे, और ज्ञान उसको क्या देना जो कुछ नहीं समझता, उसे क्या देना? तो खत्म। अब ये बताना है कि तुम कितना भी जोड़ लो, कितना भी लोगों से ले लो चोरी करके, डकैती डाल करके और दबा करके जबरदस्ती, और ले लो